हाय गाइस, हाउ आर यू। तो गाइस मैं आज एक पाइप के गोदाम में आया हूँ। आप मेरे पीछे देख रहे हो, ये पाइप ही पाइप है, सारे पाइप पाइप हैं। तो मैं आज आपको ये दिखाने वाला हूँ कि सबमर्सिबल की जालियाँ किस तरह से बनती हैं। आप सोच रहे हो कि सबमर्सिबल की जालियाँ होती क्या हैं। तो गाइस मैं आपको बता दूँ कि सबमर्सिबल की जालियाँ ये होती हैं कि ये नीचे ज़मीन में ये लगती हैं और इसमें होल होते हैं। मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ कि होल किस तरह से होते हैं। और ये मैं दिखाऊंगा, अच्छी तरह से दिखाऊंगा कि आपको होल किस तरह से होते हैं। और इसके ऊपर होते हैं ना, ये मैं दिखाऊंगा आपको जाली, उसके ऊपर चारों ओर कपड़ा लिपटा जाता है ताकि मिट्टी नहीं आ पाए और वो नहीं आ पाए, इससे पानी छन सके। तो मैं आज आपको इस वीडियो में ये दिखाने वाला हूँ कि जाली किस तरह से बनती हैं। तो आइए शुरू करते हैं, लेट स्टार्ट। तो गाइस ये कुछ त्रिशूल की तरह बर्मा होता है, ये इसका बर्मा है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें। तो गाइस ये लेफ्ट साइड के, आप राइट साइड के आप जो दांते देख रहे हो, ये थोड़े छोटे होते हैं। और ये जो बीच का दांता होता है ना, ये कुछ थोड़ा बड़ा होता है, ताकि बीच का दांता थोड़ा टिक सके पाइप पर। और ये लेफ्ट साइड के राइट साइड के दांते पाइप को काट सकें। तो मैं आज आपको ये दिखाऊंगा कि किस तरह से ये बर्मा आप जाली काटता है। तो गाइस ये पीछे की डंडी जो आप देख रहे हो बर्मे की, ये कुछ इस तरह होती है। फिर ये जो डंडी स्पिन वाइज में लगेगी, स्पिन वाइज में तीन दांतें कुछ ऐसे होती हैं ताकि इस डंडी को कस के ग्रैब बना सके, कहीं मूव ना कर सके। फिर इसमें बन जाएगा, इसको खूब टाइट करेंगे और ये रेडी हो जाए। तो गाइस ये कुछ इस तरह तैयार हो जाता है। मैंने आपको बताया था इसके बीच का दांता थोड़ा बड़ा होता है, आप कुछ देख सकते हो, बीच का दांता थोड़ा गड़ा है। और ये इस तरह से कुछ घूमती है। अभी इसके कुछ चक्कर नहीं में स्टार्ट हो जाएगी तो इसकी बहुत स्पीड से घूम